एक अखरोट का बीज महिला के खेत में हवा से उड़कर आ गिरा। खेत में नमी होने के कारण तुरंत ही पौधा निकल आया, लेकिन जल्द ही पेड़ सूखने लगा। जब महिला ने देखा तो तुरंत ही दौड़ते हुए पेड़ के पास पहुंची और रोज पानी डालना शुरू किया। लोग महिला को देखकर रोज हंसते थे, लेकिन महिला मेहनत कुछ साल बाद रंग लाई। पेड़ बड़ा होकर बहुत सारे अमरूद के फल देने लगा और पास में ही महिला ने उसी पेड़ की छांव में फलों की दुकान खोल ली और महिला खूब पैसा कमाती। लेकिन महिला रोने लगती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।